Hikvision 603 IP वीडियो डोरफोन में वॉल्यूम के लिए वॉल्यूम चेंज करने के लिए सेटिंग में जाएंगे। ये रिंग, ये सेकंड रिंग है, ये थर्ड रिंग है। जो रिंग आपको सेव करनी है, जैसे मेरे को उसकी ये वाली रिंग सेव करनी है तो ओके कर दूँगा। ये रिंग सेव हो गई। वॉल्यूम तेज़ करने के लिए रहा माइक का आउटडोर का वॉल्यूम तेज़ करने के लिए, और फ़ोन कनेक्ट करने के लिए सेटिंग पे जाएंगे, डिवाइस इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे, सॉरी टाइम सेट करने के लिए सेटिंग पे जाएंगे। यहाँ से टाइम सेट करेंगे, वेट टाइम सेट करके यहाँ से बैक चले जाएंगे। लैंग्वेज सेट करने के लिए सेकंड वाला है। ब्राइटनेस एडजस्ट करने के लिए कम तेज़ कर सकते हो। फिर यहाँ से बैक जाएंगे।